हेलो दोस्तों, इनको कंपनी का 14 इंची काटिंग मशीन। ये मशीन नया है, 15 दिन हुआ है मशीन ख़रीदा है हुआ। ये मशीन में एक साउंड निकाल रहा है, बहुत ही ज़्यादा साउंड है। तो मशीन जितना साउंड दे रहा है ऐसे लग रहा है मशीन में कुछ सामान टूट गया है। तो इसको रिपेयर करने के लिए लेके आया है। तो आप पहले साउंड सुन लीजिए, आपको भी पता चल जाएगा इसमें क्या ख़राब हुआ है। तो हम चलाते हैं, देखिए। आपको साउंड सुनने के बाद लग रहा है मशीन में कुछ भी चीज़ टूट गया है। शायद इसमें बैरिंग टूट गया है, इसलिए गियर से साउंड निकल रहा है। तो हम पहले मशीन को खोलेंगे, खोलने के बाद पता चल जाएगा इसमें क्या ख़राब हुआ है। तो मशीन को हम पहले खोल लेते हैं, कार्बन पहले बाहर कर लेते हैं, उसके बाद हम मशीन को खोल के देखेंगे इसमें क्या ख़राब हुआ है। तो लॉक कर लेते हैं। देखिए, पीछे वाला जो कार्बन कैप है उसको हम खोल लेते हैं। ये मशीन चाइनीज़ मशीन है, बहुत ही सस्ते मशीन है। ये मशीन का आर्मेचर सामान नहीं मिलेगा, नहीं तो जो डीलर होगा उसके पास रहता है और उसे ऑर्डर देने से मिल जाएगा। दूसरे जो भी मशीन का रिपेयर का काम करता है वो बड़ा डीलर है, उसके पास नहीं मिलेगा। जो इस कंपनी का डीलर है उसी के पास मिलेगा, आपको ऑर्डर देना पड़ेगा तब मिल जाएगा। अब मशीन खोलने का जो भी तरीका है आप देख लीजिए। पीछे का बैक कवर खोल लेना। ये बॉडी के साथ सेट होता है, पीछे वाला ये खोलेगा नहीं, आगे से खोलना पड़ेगा। तो आगे वाला जो कवर है उसको पहले आपको खोलना है। खोलने के बाद आप मशीन को आप ओपन कर सकते हो। इसमें 4 नाट दिया गया है और 4 नाट को आप बढ़िया से खोल लीजिए। बहुत सख्त होता है, नहीं तो आप इनफेक्ट से भी इसको खोल सकते हो। 4 नाट खोलने के बाद मशीन से पेचकस कुछ भी सामान से इसको ओपन नहीं कर पाओगे। आपको पीछे से ठोक के इसको आर्मेचर को बाहर करना है, नहीं तो आप बाहर नहीं कर पाओगे। आप इस बॉडी को खोल लेना। देखिए, आप ऐसे खोल नहीं सकते उसको। आपको खोलने के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको ऐसे करके खड़ा कर लेना है। खड़ा करने के बाद पीछे से आपको ठोक के बाहर करना है और इसको आपको पकड़ के भी रखना है, नहीं तो नीचे गिर जाएगा। देखिए, ऐसे करके धीरे धीरे ठोकने से बाहर हो जाएगा। देखिए, आर्मेचर बाहर हो गया है। इसमें कुछ भी दिक्कत मेरे को देख के नहीं लग रहा है। बैरिंग भी ख़राब नहीं है, बढ़िया से मूव कर रहा है। देखिए, आपको इसको कैसे बड़े से हम ठोक के देखते हैं साउंड पहले से अच्छा है नहीं है, देख लेते हैं। साउंड बढ़िया है, इसमें कुछ भी दिक्कत लग नहीं रहा है। शायद इसमें गियर ख़राब हो गया है, गियर में घाट हो गया है, हो सकता है, पता नहीं। चाइनीज़ वाला मशीन है, इसमें गियर बियर ख़राब रहेगा तो हम इसको चेंज नहीं कर पाएंगे। इसमें कुछ भी दिक्कत रहेगा हम उसे ठीक नहीं कर पाएंगे। इसको ऐसे करके आपको खोल नहीं पाओगे। इसको खोलने का तरीका कैसे है आपको दिखा देते हैं। आपको ऐसे लकड़ी से ठोक के इसको आर्मेचर बाहर करना है, धीरे धीरे करके ठोकना, बाहर हो जाएगा। देखिए, आर्मेचर बाहर हो गया है। बैरिंग कुछ नहीं हुआ है, मशीन एक बार नया है, 15 दिन हुआ है मशीन, फिर भी ऐसे साउंड दे रहा है। आप देख लीजिए, जो मशीन लेके आया वो बोल रहा था मेरा मशीन 15 दिन हुआ है तो तभी से साउंड दे रहा है। मैं फिर भी खोल के देख रहा हूँ इसमें क्या दिक्कत हुआ है। ऐसे कोई छोटे चीज़ लेना है और उसके बाद आप गियर को धीरे धीरे करके ठोकने से गियर बाहर आ जाएगा।
देखिए आपको खोलने का तरीका यही सही तरीका है। गियर बाहर आ गया है, गियर में बैरिंग भी ख़राब नहीं है, बढ़िया से मूव कर रहा है, कुछ भी दिक्कत नहीं है। इसमें साउंड दे रहा है, क्या क्या दिक्कत है? इसका गियर शायद ख़राब होगा। नया मशीन में क्या गया, गियर ख़राब होगा तो मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है मशीन। तो हम मशीन को बढ़िया से फिटिंग कर देंगे, इसमें कुछ भी ख़राब नहीं है, तो जिसका मशीन है उसको हम दे देंगे। तो ऐसे करके आप बढ़िया से इसको फिटिंग कर लेना, ठोकने से बढ़िया से फिटिंग हो जाएगा। घुमा कर देख लेना, बढ़िया से मूव करेगा। आर्मेचर भी आप बैठा लेना ऐसे। देखिए अब धीरे से ठोक के बढ़िया से इसको बैठा लेना। उसके बाद बड़े हैमर से थोड़ा सा धीरे ठोकना, ठोकने से बढ़िया से बैठ जाएगा। देखिए कितना बढ़िया से मूव कर रहा है। मशीन में कुछ भी दिक्कत नहीं है, साउंड भी बिल्कुल ठीक है। चलने के बाद ये साउंड ज़्यादा करता है। इसमें लॉक सिस्टम ऐसे दिया रहता है, देखिए देखिए लॉक सिस्टम ऐसे है। उसके बाद आप ऐसे धीरे से हाथों से पकड़ के, आपको जैसे ये पीछे साइड से ऐसे करके इसको बैठाना है, धीरे से इसको बैठा लेना। आपको सेंटरिंग बढ़िया से करना है। नाटों का सेंटरिंग बढ़िया से करने के बाद आप लकड़ी से ठोक के बढ़िया से सेट कर लेना। हैमर से मत ठोकना, हैमर से ठोकने से इसमें ख़राब हो सकता है, तो लकड़ी से ठोक के आप बढ़िया से बैठा लेना। ऐसे बढ़िया से सेटिंग नहीं हो रहा है, तो सेटिंग हो जाएगा तो बढ़िया से बैठ जाएगा। अभी बढ़िया से बैठ जाएगा, देखिए बढ़िया से सेट हो गया है। उसके बाद हम नाट को कस लेंगे तो बढ़िया से फिटिंग हो जाएगा। घुमा के भी देखना, बढ़िया से मूव कर रहा है, बढ़िया से मूव कर रहा है। तो हम इसको बढ़िया से फिटिंग हो गया है। फिटिंग करने के बाद हम नाट को कस लेंगे। आप चारों नाट को कस लेना, कस लेने से बढ़िया से फिटिंग हो जाएगा। লাইটটার দাম কত আছে? জানি না গো, এটা আমার লাইট নয়, এটা ওই সামনে যে ক্যামেরাম্যান আছে, ক্যামেরাওয়ালা আছে, তার লাইট দিয়েছে আমি। ও আচ্ছা আচ্ছা, এগুলো যারা খাওয়ান দাওয়ান ঘরে, হ্যাঁ হ্যাঁ, ভিডিও ক্যামেরা করে তাদের ওগুলো লাইট। আমি তাদের লাইটকে স্ট্যান্ড আর লাইট দিয়ে এসেছি, তাদের লাইটে আমি ভিডিও করছি। আমার সামনে কথা ভিডিও ক্যামেরার স্টুডিওটা আছে না, হ্যাঁ ওর দিয়েছি। আচ্ছা এই যেগুলো দেখতে পাওয়া যায় যে এত অন্ধকার লাগে। তাহলে কালকে 9টার সময় আসবো। হ্যাঁ হ্যাঁ গো।
अब पीछे का बैक कवर बढ़िया से फिटिंग कर लेना। मशीन खोलने का जो सिस्टम है, पीछे से आपको ठोक के आगे आर्मेचर आपको बाहर करना है। ये सिस्टम रहता है मशीन में। दूसरी जो भी मशीन होता है सब अलग रहता है। हर मशीन खोलने का तरीका आपको अलग अलग होता है। एक जैसा तरीका से आपको खोलना नहीं है। पहले मशीन आप बढ़िया से देख लेना कहाँ से आपको ओपन करना है, कैसे इसको आप इजीली ओपन कर सकते हो। ये मशीन मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। जो मशीन लेके आया है उसको बता देंगे आपका मशीन मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। तो आप जहाँ से खरीदे हो वहाँ से जाके बोलना मशीन में पहले से ही दिक्कत है। तो मेरे को रिपेयर करने के दिया था, मैंने उसको रिपेयर करने की कोशिश किया मेरे से जितना हो पाया। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना मेरा वीडियो आपको कैसा लगा।